जी तो फ्रेंड्स, आज हम ने एक वाईफाई xiaomi की हमने डिवाइस परचेज़ की है। नून जो कि सऊदी अरेबिया में एक ऑनलाइन जो है वो कंपनी है जो कि हमें ऑनलाइन चीज़ें हमें मुहैया करती है। तो ये जिसका नाम नून है, noon.com, ये आपको वाज़े नज़र आ रहा होगा, noon.com। तो ये आज हम एक वाईफाई डिवाइस है 4G LTE, उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। तो ये आप पैकेट देख सकते हैं जी। ये क्या है जी? हाला नून, ये मेरा नाम और एड्रेस वगैरह है। और ये इसकी जो है वो प्राइस है 73 रियाल्स। ये इसका कोड नंबर है। तो ये पैकेट आप देख सकते हैं। ये इसका जो है वो पैकेट इसका काफ़ी अच्छा है कि इसमें जो है वो सेफ रहती है जो भी हम चीज़ मंगाएंगे। अभी ये जी हमारे पास है जी, ये डिटेल दी हुई है। अब इसमें ये वाईफाई है, वाईफाई MI, ये इनका लोगो है MI। ये वाईफाई है, इसको हम ओपन करते हैं। जी ये इसकी जो है ये मॉडल नंबर इसका कौन सा है? सॉरी, मॉडल नंबर तो यहाँ पे नहीं शो हो रहा, लेकिन ये हमारे पास जो है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़। और ये जो है ना, इसकी स्पीड जो है वो हमारे पास 300 MB स्पीड है इसकी। तो 5 वोल्ट इसका इनपुट है। और ये चाइना की है बेसिकली, xiaomi इलेक्ट्रॉनिक्स CO लिमिटेड, मेड इन चाइना। अच्छा, इसमें आपको ये तरीका दिया हुआ है, ये देखें ये क्या लिखा हुआ है जी? स्कैन द QR कोड टू इंस्टॉल द MI होम ऐप। यानी आप इसको QR कोड स्कैन करेंगे और इसकी जो है वो ऐप इंस्टॉल करेंगे। ऐप इंस्टॉल के बाद पुट द रिपीटर एनीवेयर यू वांट टू वाईफाई सिग्नल टू बी स्ट्रॉन्गर। द पासवर्ड शुड मैच योर वाईफाई पासवर्ड। ये देखने में तो काफ़ी अच्छी लग रही है।